जरा सबर यह करो। मेरे पास हीरो स्प्लेंडर ब्रांड न्यू बाइक है। देख रहे हैं यहाँ पे ब्रांड न्यू मॉडल का बाइक है। बाइक अभी मात्र और मात्र 3000 किलोमीटर चला हुआ है बाइक है। और बाइक से जैसे ही आप ब्रेक ड्राइविंग टाइम थोड़ा ब्रेक दबाते हैं तो ब्रेक से चों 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 का अजीब सा साउंड आ रहा है। अभी देखिए इस बाइक में कुछ अजीब सा साउंड है। अभी हम बाइक को थोड़ा टेस्ट ड्राइव ले रहे थे। इस तरह का नॉइज आपको ब्रेक में देखने को मिलेगा। तो अभी चलिए फटाफट से बाइक का व्हील को हम कर लेते हैं ओपन। कस को ब्रेक को दबा रहे हैं तो ऐसा साउंड नहीं आ रहा है, लेकिन पूरा पैडल को पूरा पुश कर रहे हैं इस तरह से बाइक में साउंड आ रहा है। जैसे आप देख रहे हैं, देखिए गाइस आप नॉर्मली देख लिए बाइक के ब्रेक से किस तरह से साउंड आ रहा है। और हीरो का बाइक में 99% कस्टमर इस प्रॉब्लम से दुखी है। क्या आप लोग भी इस प्रॉब्लम से दुखी है तो एक बार हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइएगा। और ये बाइक अभी कीचड़ में चल के आया, बाइक को वॉशिंग करवा दिए या फिर बाइक को हम बारिश में बाइक भीग गया या सड़क पे थोड़ा पानी लगा जहां से व्हील डूब सके, व्हील के अंदर पानी चला गया और कुछ देर के बाद व्हील के अंदर लग जाता है रस्ट जंग। और फिर बाइक का जैसे ड्राइविंग टाइम इस तरह से ब्रेक दबाते हैं क्रैक क्रैक का साउंड आ रहा है, जैसे कि आप लोग इस वीडियो के फर्स्ट में देखे थे। तो सबसे फर्स्ट मेथड कर ले, ब्रेक आप कभी भी दबाते हैं तो इस तरह से थोड़ा पुश नहीं कीजिए, थोड़ा कस के दबाइए, टाइम आपको बाइक में ब्रेक से जल्दी साउंड रहेगा। दूसरा मेथड, बाइक के अंदर ब्रेक शू डलवाते हैं तो भाई हीरो का जेन्युइन ब्रेक शू नहीं डलवाइए। मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ कि न्यू मॉडल स्प्लेंडर है, एचएफ डिलक्स, सीडी डिलक्स है, ग्लैमर है, इन सब में अगर ब्रेक का प्रॉब्लम आ रहा है तो हीरो का जेन्युइन ब्रेक शू नहीं डलवाइए। आफ्टर मार्केट में बॉक्स कंपनी का ब्रेक शू डलवाइए या दूसरा एक प्रॉपर जेन्युइन ब्रेक शू आपको बतला रहे हैं वो ब्रेक शू आप डलवा लीजिए बाइक में। 110% आपके बाइक का जो ब्रेक का प्रॉब्लम है वो हमेशा हमेशा के लिए सॉर्ट आउट हो जाएगा। बस इस बाइक में कुछ ट्रिक का फॉलो करना है। अब ये बाइक कीचड़ से चल के आया और साउंड आप देखे थे और कीचड़ अभी लगा हुआ है, बाइक को हम वॉशिंग नहीं किया, नॉर्मल आपको दिखाने के लिए भी वॉश नहीं किया। अभी चलिए फटाफट से पहले हम ब्रेक शू को रिप्लेस कर लेते हैं। यहाँ पे बाइक का हम रियर व्हील को ओपन कर लिए और व्हील का ये रहा देखिए ब्रेक शू, जो कि आपको बोले थे ना, कस्टमर ने बोला था ब्रांड न्यू ब्रेक शू इंस्टॉल करवाया, लेकिन ब्रेक फिर भी काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो अभी ब्रांड न्यू ब्रेक शू खोल करके साइड कर लेते हैं। और ये कस्टमर बोल रहा है हमने जेन्युइन ब्रेक शू डलवाया था भाई। तो देखिए यहाँ पे सभी पार्ट इसका क्लीन है प्रॉपर। होंडा कंपनी का जो जेन्युइन ब्रेक शू इंस्टॉल करेंगे जिसका प्राइस अभी का आ गया है 282 रुपया। और यहाँ पे लिखा हुआ है शू सेट ब्रेक जिसका प्राइस है 282 रुपया। ये ऊपर में इसका पार्ट नंबर हो गया। अभी चलिए फटाफट से होंडा का जेन्युइन ब्रेक शू हम हीरो के बाइक में इंस्टॉल कर रहे हैं। हीरो एंड होंडा ब्रेक शू दोनों का सेम ही रहता है। और होंडा ब्रेक शू का प्राइस भी कम है और क्वालिटी भी बेस्ट है। और हीरो ब्रेक शू का प्राइस भी ज्यादा है और साउंड आने का भी प्रॉब्लम रह जाता है। फटाफट से बाइक के अंदर हम इंस्टॉल कर लेते हैं। ब्रेक शू के अंदर भाई स्प्रिंग सब साथ में ही कंपनी दे रहा है। अब देखिए बाइक का जो ब्रेक ड्रम है ना उसको हमने श्रेष्ठ कागज की मदद से प्रॉपर अच्छा से क्लीन किया। इसके अंदर थोड़ा भी कचरा नहीं होना चाहिए। उसके साथ साथ ब्रेक शू तो नया इंस्टॉल कर ले, केम में थोड़ा ग्रीस डाल दिया ब्रांड न्यू, ताकि केम हमारा स्मूथनेस वर्क करे। अब और अभी व्हील को टाइट नहीं किया है, देखिए व्हील हमारा परफेक्ट मूव कर रहा है। व्हील टाइट करने से पहले ब्रेक को कस के दबा के व्हील को टाइट करना है। थोड़ा ब्रेक दबाइए, आइए को रन किए, दबाइए कस के ब्रेक। देखिए कस के ब्रेक दबा के व्हील को टाइट करने से होता है व्हील जो हमारा है ना वो प्रॉपर बिट सेंटर में रहता है, जिससे क्या होता है ब्रेक शू जल्दी नहीं खींचता है, ना ही ड्रम खींचता है। और साथ ही आपके बाइक में ब्रेक से साउंड आने का प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉर्ट आउट हो जाता है। बाइक के अंदर हमने ब्रेक शू तो इंस्टॉल कर दिया, थोड़ा टेस्ट ड्राइव लेकर देखते हैं। चलिए ब्रेक को अभी हम दबाए हैं, वही आए हुए हैं और देखिए साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा ब्रेक से। और ब्रेक दबाते हैं, मैं अभी बोल रहा हूँ थोड़ा पुश नहीं चाहिए, थोड़ा उसको कस के दबाइए ताकि ब्रेक के अंदर स्लिप ना हो, ब्रेक प्रॉपर व्हील को लॉक कर सके। कस के नहीं दबाइएगा तो फिर स्लिप करेगा तो फिर से साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा और आपका ब्रेक शू भी घिसेगा और आपका व्हील का ड्रम भी घिसेगा। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर से बतलाइए। और आप लोगों के बाइक में ये प्रॉब्लम कब से आ रहा है एक बार हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइएगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पेज पर नहीं तो भाई फॉलो कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।